અને એકની સહી જણાતા આ સર્ટિફિકેટ બોગસવાનું જણાયું હતું તપાસ દરમિયાન તેનો આઉટવર્ડ નંબર પણ ખોટો નીકળ્યો હતો જેથી હાલના ચીફ ફાયર વિજય પાટીલ દ્વારા બિલ્ડિંગના વહીવટકર્તાઓને નોટિસ આપવામાં આવી હતી બિલ્ડિંગના સંચાલક ડોક્ટર નઝમા રૂહાના શેખ અને સલીમભાઈએ રજૂ કરેલા પેપર્સ અને જવાબ પરથી ફાયરની ડુપ્લિકેટ એનોસી સિવાય ફાયર સર્વિસીસના સંચાલક જયેશ મકવાણાએ ઇસ્યુ કરી હોવાની વિગતો ખુલી હતી જયેશ મકવાણાએ રૂપિયા પંચ્યાસી હજારમાં બિલ્ડિંગની ફાયર સેફ્ટીને લગતું કામ લીધું હતું જેમાં એનઓસીનો પણ સમાવેશ થતો હતો જેથી ચીફ ફાયર ઓફિસરે રાવપુરા પોલીસને આ અંગે માહિતી આપી છે હાલમાં જ ફાયર બ્રિગેડના ચીફ ફાયર તરીકે ચાર્જ સંભાળનાર વિજય પાટીલે કહ્યું છે કે અર્શ પ્લાઝાના સંચાલકોને બોગસ ફાયર એનઓસી સિવાય ફાયર સર્વિસના જયેશ મકવાણાએ આપ્યો હતો જેથી તેને એનઓસી કેવી રીતે બનાવી અને આવી કેટલી એનઓસી બનાવી છે તે જાણવા પોલીસની મદદ લીધી છે आ उपरांत शहर में जो बिल्डिंग वहीवटकर्ता ने फायर एनओसी शंकास्पद जनाए तो तात्कालिक फायर ब्रिगेड नो संपर्क नक जनाव्य जैसे ही हमें ये पता चला कि ये एक फायर एनओसी जो है आज प्लाजा बिल्डिंग जो है वहाँ पर एक आग लगी थी तो आग लगने के बाद में वहाँ पर इलेक्ट्रिकल कनेक्शन को रिस्टोरेशन के लिए हमारे पास एप्लीकेशन किया था बट उस एप्लीकेशन के दौरान हमें पता मतलब ध्यान में आया कि ये जो एनओ सी जो है वो एनओ सी फोरजरी ऐसा लग रहा है तो उसके मुताबिक हमने जो उस बिल्डिंग के ओनर है और उनको हमने खुलासा मंगवाया था उस खुलासा जो है आज दोपहर को हमें मिला है और उस खुलासे के बेसिस पे हमने आज पुलिस को इंटमिशन दिया ख़ुलासे में उन्होंने कहा है कि उस बिल्डिंग में तीन मालिक है जिसमें से एक जो है एक डॉक्टर है उन डॉक्टर का वहाँ पर एक हॉस्पिटल है उस डॉक्टर हॉस्पिटल की जो भी उनको रिन्यूअल करना होता है उसके लिए उन्होंने फायर एन के लिए एक एजेंसी है शिवाय फायर सेफ्टी सर्विसेज जिनका नाम है जयेश मकवाना उस एप्लीकेशन में उन्होंने लिखा हुआ है कि उनसे उन्होंने उनको उन्होंने वर्कऑर्डर दिया था कि हमें फायर एन के लिए और जो भी काम करना है उसके लिए आप हमें काम करके दीजिए और उस बेसिस पे जो शिवाय फायर सेफ्टी एंड सर्विसेज जो एजेंसी है उन्होंने उनको व्हाट्सएप पे ये एन दी हुई है जब हम लोगों हम लोग जब वो डॉक्यूमेंट देखा तो उस डॉक्यूमेंट में वहाँ पर जो हमारे पूर्व इंचार्ज चीफ आर ऑफिसर उनकी साइन और उनके बाद के पूर्व इंचार्ज चीफ आर ऑफिसर उनका नाम उसमें था इसलिए हमें ये फोर्जरी मैटर लगा इसलिए हम लोग इस डॉक्यूमेंट और ये जितने भी हमारे पास में जितना भी खुलासा आया हुआ है उसको लेके हम लोग आज पुलिस को आगे की फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए लिखा हुआ है सर प्राथमिक दृष्टि प्राथ, प्राथ, से आप लोगों ने ज़रूर मैंने अभी कहा था आपको तो कि आ, वो जो एनओसी है उसके ऊपर में पूर्व इंचार्ज चीफ आर ऑफिसर की साइन है और उनके बाद के जो पूर्व इंचार्ज चीफ आर ऑफिसर है उनका नाम है तो उससे साइन और नाम जो है उसमें कॉन्ट्रैक्टर लग रही है इसलिए हमें वो लगा कि ये मामला फोर्जरी का है इसलिए हम लोग अभी पुलिस के पास में उसकी कंप्लेट की हुई है हमने रावपुरा पुलिस स्टेशन में इसकी हमने आज कंप्लेन की हुई है और उनको कहा कि आप आ, आगे की इन्वेस्टिगेशन करिए साथ में हमने बिल्डिंग ओनर जो है उनको भी नोटिस दिया हुआ है